Good morning all. Hope you all are well. Okay, so class, now it's time to begin with our today's classes. So you all are prepared for that? All are sitting with the books and notebooks? Great. So let's begin there. Today is 15th October. So what is the date today? 15th October. And the day is Thursday. So gradually, day by day, the week is about to get over, isn't it? One more day tomorrow and then again 2 days holidays for you all. So bahut maza aata hai na? Great. Even ma'am ko bhi acha lagta tha jab ma'am student the, school jaate the na, aapki tarah chote baby the, to ma'am ko bhi bahut maza aata tha jab Saturday Sunday chutti ho jati thi. Subah jaldi uthna bhi nahi padta tha aur mama daant bhi nahi lagati thi sone ke liye, hai na? So now it's time, but studies apni jagah pe, okay? So you have to do your work also, you have to learn things also with the help of these videos, you have to keep practicing as well as masti bhi karni hai, okay? So let's begin with our today's classes class. Today we are going to study English, and if you remember in the previous class I have taught you cursive alphabet A. हमने कर्सिव अल्फाबेट किया था, मैम ने आपको सिखाया था कि जो स्मॉल ए होता है, कर्सिव ए होता है, वो हम कैसे लिखते हैं. सो यू ऑल हैव डन दैट. हाउ वी डिड इट, कैन एनीवन टेल मी? लाइक दिस, ऐसे बताया था ना मैम ने आपको स्मॉल कर्सिव ए. ओके, सो यू ऑल माइट बी प्रैक्टिसिंग इट. ग्रेट. सो दिस, नाउ इट्स टाइम टू बिगिन to move ahead and learn the second alphabet. So what comes after A? When we see our alphabetical series, A, B, yes. So A ke baad kya aata hai? Alphabet B. So today ma'am is going to teach you how to write cursive alphabet B. So see, this is your cursive alphabet B. Clear? अब जब हम कैपिटल अल्फाबेट लिखते थे, हमारा जो बिग वाला था, हम कैसे लिखते थे? वन स्टैंडिंग लाइन, देन वन कर्व लाइक दिस एंड वन मोर कर्व लाइक दिस. ऐसे लिखते थे ना हम अपना कैपिटल लेटर. बट टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू हाउ वी आर गोइंग टू राइट स्मॉल बी, और यू कैन से लोअर केस और कर्सिव अल्फाबेट बी. क्लियर? So again I am telling you, in the previous class also I have told you, if you will learn your cursive writing, that is going to help you out a lot. Uske bahut sare benefits hain. One, your handwriting will be beautiful, aapki handwriting bahut beautiful ho jayegi. Second is, you will able to complete your work fast. Abhi alphabet practice ke time pe aap ye slow practice kariye, so that you can understand the formation. आप जो formation की practice कर रहे हैं वो बहुत अच्छी हो. And once you are thorough, जब आपको अच्छे से उसकी पूरी formation आ जाएगी, and then when you will write it, you will write beautifully as well as fast also. Clear? तो अब मैम आपको second letter कराएंगे. That doesn't mean कि आप A की practice नहीं करेंगे. You have to practice A also. And today I'm going to teach you B. तो आप B भी practice करोगे. अ पार्ट ऑफ योर नोटबुक वर्क, आपको बुक में क्लास वर्क होता है, नोटबुक में होमवर्क होता है, वो फिनिश करने के बाद यू हैव टू डू सम एक्स्ट्रा प्रैक्टिस ऑल्सो. ठीक है, थोड़ी सी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस भी करनी है सबको. अंडरस्टैंड? ओके, सो बिफोर अंडरस्टैंडिंग द फॉर्मेशन, लेट अस फर्स्ट गिव अ क्विक रिविजन ऑफ डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स दैट बिगिंस विद अल्फाबेट बी. एंड नाउ कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द साउंड ऑफ बी? Let us see, we are going to understand the sound now. Ball, what is this? Ball. Ab dekho, B se start ho rahi hai ball. So when I am saying ball, B sound aa rahi hai. You remember when we did this capital alphabet, ma'am ne aapko tab bhi samjhaya tha sound B, ball. To jab bhi hum ball bol rahe hain, to pehli awaaz kaun se akshar ki sunai de rahi hai, pehla sound hame kaun se letter ka aa raha hai? ब. हिंदी में हम ऐसे लिखते हैं ना ब को, लाइक दिस वी राइट ब.
ब से बतख, ब से बकरी, है ना। तो ये ब साउंड, ये जो ब है हिंदी का, उसकी साउंड अल्फाबेट बी की साउंड भी क्या है, ब। अब आप बी, अल्फाबेट बी से हम जिस भी ऑब्जेक्ट का नाम बोलेंगे, लाइक बॉटल, ब की आवाज आ रही है। देन वी हैव बॉल, ब, बॉल। तो जब भी आप बी अल्फाबेट से कुछ भी बोलोगे, साउंड क्या आएगी, ब, बॉल। बेल, फिर से ब, एल, बेल, ब की आवाज आई ना हमें, बेल। देन वी हैव बैट, यू ऑल आर हैविंग बैट, बॉल, सब खेलते हैं ना उससे, सो व्हाट इज दिस, बैट, फिर से ब की आवाज आई। नेक्स्ट वी हैव बलून। अब जब हम बलून बोल रहे हैं तो आप एक तो बोलते हो बैलून, बैलून नहीं होता, बलून। सो बलून अगेन वी आर गेटिंग द साउंड ऑफ ब, ब, बलून, ब, बैट, ब, बेल, ब, बॉल। तो हम कुछ भी बोल रहे हैं, साउंड तो ब ही आ रही है ना, स्टार्टिंग साउंड। देन वी हैव बुक, यू ऑल आर हैविंग बुक, जिसमें आप पढ़ते हो। सो जब आप बोलते हो बुक, ब साउंड आती है ना। अब जब हम ट्रैवल करते हैं रोड पे, तो हमें किस में जाना पड़ता है कई बार, जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं, व्हाट इज दैट, बस, अगेन ब साउंड। सो हाउ वी राइट दैट, बस। देखा आपने, जो भी वर्ड लिखा है जिसमें साउंड ब आ रही है, उसका फर्स्ट अल्फाबेट क्या है, बी है, बी। अब वो कैपिटल हो या स्मॉल हो, साउंड क्या है, ब। बी सेज ब, जब भी हम बी से कुछ भी बोलते हैं, साउंड क्या आएगी, ब। क्लियर। तो हमें कौन सी साउंड मिल रही है, साउंड मिल रही है ब, बी, ब, ब बॉल, ब बैट, ब बिग, बिग जाने बड़ा, मैंने आपको मैथ्स में कराया था। सो ब बिग, एंड बिग मींस बड़ा। तो और बताइए बी से, सो व्हेनेवर यू स्लीप, बी दैट एट नाइट और एट डे टाइम, जब आप सोते हो, किस पे सोते हो आप, वी स्लीप ऑन ब बेड, यस, वी स्लीप ऑन बेड, तो बेड पे सोते हैं, दैट इज ऑल्सो ब, जब हम बोल रहे हैं ब बेड, ब बोर्ड। अब ये बोर्ड है ना, मैम आपको बोर्ड के ऊपर लिख के समझाती है, सो ब बोर्ड, जब हम बोर्ड बोल रहे हैं, अगेन द साउंड इज कमिंग बी, ब, ब बोर्ड, ब बुक्स। और बताइए एनीथिंग एल्स यू हैव फ्रॉम बी, बास्केट, यस। आपने देखा है मम्मा को या दादी को, जब वो मंदिर जाते हैं, वो एक टोकरी में सामान लेके जाती है, उसमें वो पूजा का सारा सामान रखती है, सो दैट इज बास्केट। वी हैव फ्रूट बास्केट, वी हैव वेजिटेबल बास्केट, सो लॉट ऑफ डिफरेंट थिंग्स, बास्केट इज समथिंग इन विच वी कीप ऑल द थिंग्स, सो बास्केट, ब, बास्केट। अंडरस्टूड, द साउंड इज क्लियर टू यू। If we are talking about alphabet B, अगर हम alphabet B के related objects के बारे में बात कर रहे हैं, या हम alphabet B के बारे में discuss कर रहे हैं, तो क्या sound आएगी? B. B says B. Understood? So, अब आपको phonogram में भी याद है ना? Bat and ball says B, B, B. तो ये phonogram में भी था हमारा? Bat and ball. B, balloon, B, bus, B, book, B, basket, then we have B, bed, clear? So now moving towards the formation, अब आपको देखना है इसका formation, now look carefully here, मैम ने आपको उस दिन A के time पे भी बताया था, जब हम capital letters लिखते थे, तो हम red line से अपना formation begin करते थे, isn't it? But now when we are writing small alphabets, हम cursive start कर चुके हैं, so we are going to start from this point. अब ये point कहाँ पे है? Second blue line पे. Red, blue, blue, red. यही pattern है हमारी lines का four line notebook में. तो जो second वाली, जो नीचे वाली blue line है, we are going to begin our letter formation from there. ठीक है, अब जब हमने A letter लिखा था, मैम ने आपको बोला था इन दोनों के बीच में आएगा,
दोनों ब्लू लाइंस के बीच में लिखना सीखा था। नाउ टुडे अल्फाबेट बी विल टच दिस लाइन, रेड लाइन। तो जो कर्सिव अल्फाबेट्स होते हैं उसमें कुछ अल्फाबेट्स सिर्फ ब्लू लाइंस के बीच में आते हैं, कुछ अल्फाबेट्स ऊपर वाली रेड लाइन को टच करते हैं। देयर आर सम अल्फाबेट्स दैट टच द लोअर रेड लाइन एंड देयर आर फ्यू अल्फाबेट्स जो ऑल फोर लाइंस को टच करते हैं। क्लियर? सो वन बाय वन व्हेन यू विल प्रैक्टिस, जब आप एक एक करके सबको प्रैक्टिस करोगे ना, यू विल अंडरस्टैंड विच लेटर इज गोइंग टू टच विच लाइन। क्लियर? सो ए सबको क्लियर है दैट व्हेन वी राइट अल्फाबेट ए दैट इज रिटन ओनली इन दीज टू ब्लू लाइंस। नाउ टुडे लेट्स सी हाउ वी आर गोइंग टू राइट अल्फाबेट बी। ओके, सो सी क्लास, ये जो मैं आपने पॉइंट बनाया है, वी आर गोइंग टू बिगिन फ्रॉम हियर। इससे ऐसे ऊपर जाना है, हल्का सा स्लांटिंग लाइन बनानी है। क्लियर? स्लांटिंग लाइन को ऊपर से ऐसे टच करके यू हैव टू कम बैक। ऐसे एक लूप बन गया, पहले जो हमने स्लांटिंग लाइन ऊपर गई उसको घुमाया, देन हमने क्या किया, अपनी पेंसिल को ऐसे लूप लिया। लूप किस साइड लेना है? यू हैव टू टेक ऑन द लेफ्ट हैंड साइड। लेफ्ट हैंड साइड पे लूप लिया एंड यू कम डाउन। जब आप नीचे आ रहे हो तो जो पहले वाली स्लांटिंग लाइन थी उसके ऊपर से क्रॉस करके इस साइड आना है। क्लियर? देन अगेन यू विल गो अप एंड लाइक दिस। अंडरस्टूड? नाउ सी वंस अगेन, गो अप, मेक अ लूप, कम डाउन एंड लाइक दिस। दिस इज आवर कर्सिव लेटर बी। क्लियर? सी अगेन आई एम डूइंग इट। यहां से स्टार्ट किया, थोड़ा सा स्लैंट लेके ऊपर गए, ऊपर से टर्न किया, वापस नीचे आए, लेकिन जब नीचे आ रहे हैं तो जो पहले वाली लाइन थी उसको क्रॉस करके दूसरी साइड जाना है हमें। लाइक दिस, देन गो अप एंड मूव इट लाइक दिस, फिर उसको ऊपर जाके वापस से घुमा के छोटी सी टेल बनानी। क्लियर? अब अगर आप इसको दूसरे वे में देखोगे, इट इज समथिंग लाइक अ पजल। जब हम आपको याद है कुछ पजल्स होते हैं जिसमें हमें पाथ ढूंढना होता है, रैबिट को कैरेट के पास ले जाना है, या फिर ट्रेजर हंट है तो ट्रेजर के पास जाना है हमें। सो दिस इज समथिंग लाइक दैट ओनली। देखो, हमने एक पाथ बनाया, वी आर गोइंग अप, मेकिंग अ लूप, कमिंग डाउन एंड लाइक दिस। अंडरस्टूड? अब देखिए, एक चीज का ध्यान रखना है, ये जो हमारा छोटा सा सर्कल बना है वो ब्लू लाइन को टच नहीं करेगा, लेकिन इस सर्कल की जो हमने छोटी सी टेल निकाली है दैट विल टच दिस ब्लू लाइन। क्लियर एवरीवन? डोंट वरी, आई एम गोइंग टू शो यू द सेम इन नोटबुक आल्सो। क्लियर? ओके, सो दिस इज योर कर्सिव लेटर बी। नाउ क्लास, इन योर बुक, दैट इज योर बुक टू, अब नाउ वी हैव स्टार्टेड आवर सेकंड बुक ना, माय सेकंड बुक ऑफ इंग्लिश। इस बुक में आपको प्रिंट अल्फाबेट्स दिए हैं, आपको प्रिंट अल्फाबेट्स की प्रैक्टिस नहीं करनी है, यू हैव टू प्रैक्टिस दीज अल्फाबेट्स। जब आप बुक में प्रैक्टिस करोगे, जब आप बुक में, जैसे इफ आई एम टेलिंग यू राइट ऑन पेज नंबर, तो आपको जो यहाँ पे खाली स्पेस है देयर यू कैन प्रैक्टिस योर कर्सिव अल्फाबेट्स। इज दैट क्लियर टू एवरीवन? सो नाउ लेट्स सी विच बुक पेज नंबर वी आर गोइंग टू डू। सो टुडे यू आर गोइंग टू डू पेज नंबर 21 एंड 22। ओके, सो इन द बुक फर्स्ट बुक पेज नंबर 21 एंड 22। सो क्लास 22 पे हमने उस दिन अल्फाबेट ए भी लिखा था, इजंट इट? यू हैव लर्न टू राइट अल्फाबेट ए। सो 22 पे ही इफ यू विल सी केयरफुली, यहाँ पे हाफ में ए था, अब हाफ में अल्फाबेट बी है। सो यू हैव टू डू दिस अल्फाबेट बी नाउ। ए इज ऑलरेडी डन, नाउ यू आर गोइंग टू डू दिस वर्क ऑफ राइटिंग एंड यू आर गोइंग टू ड्रॉ अ लाइन फ्रॉम द लेटर। दिस पेज यू आर गोइंग टू डू, व्हाट यू विल डू, यू विल मैच अल्फाबेट बी विद दोज पिक्चर्स विच आर रिलेटेड टू अल्फाबेट बी, जिनका नाम लेते वक्त साउंड आती है ब। सो दिस इज योर क्लास रूम। अंडरस्टूड? नाउ योर होमवर्क, योर होमवर्क विल बी, वी आर गोइंग टू लर्न हाउ टू राइट अल्फाबेट बी, कर्सिव अल्फाबेट बी इन नोटबुक।
Clear? So I'll just show you how you are going to do your today's book work. So class, you remember how we have done our work in notebook? See this A alphabet, you remember we did alphabet A in notebook. So now today what we are going to do? We are going to practice or we are going to learn writing alphabet B. So again, make a page like this and after that we'll start with our work. Understood? So what you can do, you can draw any picture related to alphabet B, whichever you want to draw or you are able to draw. First thing we are going to do is we'll write today's date. So what is our today's date? 15th October 2020. So this is our today's date. First we'll write the date and after that we'll write HW here. So this is your homework and like this we'll write homework here. Then now this is capital B. B. Why I have written it together? So that it is easy for us to identify. Okay. Now B says B. B says B. The sound of alphabet B is B. B ball. B balloon. Yes. So again, you are going to color these pictures. Whichever picture you are drawing, you have to color them. Clear? Don't forget to color your pictures. Now let's see how we are going to write our alphabet B. Okay? So look carefully how I am beginning. As I told you, I'll begin from this point. Ab ye dekho, ma'am ne ye point kahan banaya hai? On the second blue line. Isn't it? This point is on second blue line na? So from here we are going to begin our alphabet and it will touch this point. ये जो ऊपर रेड लाइन है इट विल गो अप टिल देयर. सी आई हैव रिटन हियर ऑल्सो. सो इट विल गो अप टिल देयर. नाउ सी हाउ वी आर गोइंग टू डू. फ्रॉम हियर हम ऊपर जाएंगे, ऐसे क्रॉस करके विल कम डाउन एंड लाइक दिस विल ड्रॉ. क्लियर? सी अगेन लाइक दिस. नाउ वंस अगेन. नाउ सी a small mistake has been made here ki ma'am ne isko yahan pe touch kar diya, isn't it? So what we are going to do, I'll erase it now. Now I'll write it once again like this. ye dekho beta, dhyan se dekho, I have not touched it. ye jo circle tha isse blue line ko touch nahi karna hai aapko. clear? So once again we'll write like this. Understood? This is how you are going to write alphabet B in your notebook. Understood? Now what you have to do, you are going to complete this whole page of writing alphabet B like this. Clear? And don't forget to color the pictures. You can draw any picture. Again and again I'm saying you that. And B says B. The sound of alphabet B is B. Yes. So class, you have understood the formation of alphabet B. Now what you have to do, you have to practice it again and again, and when you will repeatedly practice your work, definitely you will learn the proper formation. But while you are practicing, just see how you are doing the formation. Bahut fast karenge to definitely it will go wrong. Slowly and slowly you have to practice. Clear? Keep practicing and keep learning. After this, get ready for the next class.